आज मैं और नाना करेंगे मैंगो चैलेंज। कितना सारा मैंगो है। एक और है, रुको दिखाती हूँ। बाबू आज हमारा मैंगो ईटिंग चैलेंज है। चलो शुरू करो कुहू। जय हो। जय हो। आम सिंह की जय हो। जय हो। पहले ही गिरने लगा ये तो बहाने मत कर, नहीं खाना है तो। अरे खाना नहीं आता तो बहाने मत कर। मेरी गलती नहीं है, उसके ऊपर कुछ लगा है। लगा नहीं, वो आम का चोप है, तो चोप बोलते हैं। ब्लू। हाँ। पहले फोड़ दिए। हाँ टेस्टी है। हाँ। गोली खाए शुगर की खाने के लिए आम। अगर नहीं खाने का मन है तो नहीं खाओ। कहाँ आ रहा हूँ मैं। वो खत्म भी हो रहा है उनका। साफ करना है। छोड़ रही है। नहीं छोड़ी। आम की बेइज्जती नहीं करना, छोड़ के चुट्टी बनाएंगे, चुट्टी खाने वाले। आम की। रामपाल यादव। भूल भुलैया। मेरे बाल में लग जाएगा। लेकिन कोई मजा आता है खाने में। हाँ थोड़ा मेसी है। को इंटरेस्ट है। नाना और को का टेस्ट एक ही है। हाँ ये तो है। एक छुट्टी बन रही है। बनी छुट्टी। एक छुट्टी बनी। लंबी है और पॉइंटेड है। नाना कैसी। हाँ। कैसे खा रहे हो। नहीं आता मुझे खाने। नाना को सीखो। इसने खा लिया, हम लोग सब मुच्छी बनाया हम लोग। 1 2 3 4 5 6 7 इसकी थोड़ी अच्छे से नहीं बनी। 10 11 12। अब पेट भर गया है। क्या कूट और खाना है। चिट्टी वही है। सींग बनाई, सींग बनाई, बकरी की सींग बनाई। थोड़े बाल भी सेट कर देती हूँ इसको। हो गया चैनल खत्म। 1 सेकंड रुको। चल रहा है। अरे क्या है ये इसके बाल है। ये ढाल बना रही है। एलियन। अच्छा जय हो। और चैलेंज आपको देखने हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। बाय बाय।